Hello friends, welcome back to channel NEET. Today we are going to start with the chapter number 2, okay, that is known as biological classification. Today is lecture number 3, okay, and as I have already told you, in NEET there are near about 3 to 8 questions which could be asked from biological classification. So this chapter becomes very important, okay. So today's topic that we are going to see is systems of biological classification. So we are going to look at the topic that is known as system of biological classification. Fine. Now in the systems of biological classification, it could be divided into 3 major parts. The first we call it as artificial. The next we call it as natural. The last we call it as phylogenetic. So system of biological classification को 3 पार्ट में डिवाइड किया गया था, आर्टिफिशियल, नेचुरल और फाइलोजेनेटिक. नाउ लेट्स सी द बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, मतलब किन मुद्दों पर इनको क्लासिफाई किया गया था. ओके, सो ड्यूरिंग आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन 1 or 2 कैरेक्टर्स वर कंसिडर फॉर क्लासिफिकेशन. मीन्स किसी भी प्लांट में 1 या 2 कैरेक्टर कंसिडर किए गए थे आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन करते वक्त. ओके, सेकेंड, नेचुरल क्लासिफिकेशन वॉज बेस्ड ऑन मैक्सिमम कैरेक्टर्स. थर्ड, फाइलोजेनेटिक वॉज बेस्ड ऑन इवोल्यूशनरी एंड जेनेटिक एफिनिटीज. तो ये इनके बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन थे. ओके, सो आर्टिफिशियल प्लांट में हम लोग 1 या 2 ही कैरेक्टर ज्यादा से ज्यादा कंसिडर कर रहे थे उन चीजों को क्लासिफाई करने के लिए. नेचुरल में जितनी भी हमको चीजें दिखाई दे रही थी बाहर से, ओके, प्लांट के अंदर, चाहे वो फ्लावर हो, चाहे वो लीफ हो, वो स्टेम हो, ठीक है, वो सब कंसिडर करके हम लोग उनको क्लासिफाई करने की कोशिश कर रहे थे. फाइलोजेनेटिक में हम लोग जो है इवोल्यूशनरी बेसिस देखने की कोशिश करते हैं. नाउ लेट्स सी द नेम्स ऑफ द साइंटिस्ट हु वर्क्ड अंडर द आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, नेचुरल क्लासिफिकेशन एंड द फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन. ओके फाइन, सो द फर्स्ट नेम इज क्वाइट ऑब्वियस, वी कॉल इट एज Aristotle. He was a first scientist, okay, who has given us the artificial classification. The next was his student, we call it as Theophrastus. Okay, Theophrastus was the student of Aristotle. Fine. The third name is Pliny the Elder. Okay, so this was the third scientist which we are going to see under the concept of artificial systems of biological classification. The fourth is Carlos Linnaeus. Okay, so in artificial classification we are going to see each of this scientist, okay, and what were the basis of their classification in details. In natural system of classification, the first scientist that we are going to read is A.L. de Jussieu. Okay, so A.L. de Jussieu, J.U.S.S.I.E.U. okay. Second name is
ए पी डी कैंडोल. थर्ड नेम दैट इज व्हाट वी आर गोइंग टू रीड इन नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन इज बेंथम एंड हुकर. सो दीज वर द साइंटिस्ट ए एल डी जुसाव ए पी डी कैंडोल बेंथर एंड हुकर हैज गिवन अस द नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ओके नाउ लेट सी द थर्ड phylogenetic classification, the scientist who has worked on this. The first is Adolf Engler. Adolf Engler, the first scientist. The second scientist is Karl Prandtl. Prandtl, T.L. Prandtl. The third, John Hutchinson, Hutchinson. Fourth is Takhtajan. So these were the scientists who has worked for phylogenetic evolutionary relationship. Fine, done. So we'll quickly revise what we have seen. Today's topic is system of biological classification. In systems of biological classification, we are going to see artificial, natural and phylogenetic. ये तीन चीज़ हम लोग देखेंगे. Artificial में हम लोग एक या दो character ही देखेंगे, उसके ऊपर characters नहीं देखेंगे, तो ये fix कर लेना. Okay? ये सबसे basic था और सबसे primitive था. नेचुरल क्लासिफिकेशन में हम लोग जो है मैक्सिमम कैरेक्टर्स, एक प्लांट के मैक्सिमम कैरेक्टर हम लोग क्लासिफाई करने की कोशिश करेंगे. ओके फाइलोजेनेटिक में हम लोग उसका इवोल्यूशनरी बेसिस देखने का कोशिश करेंगे. ओके आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन जिसने दिया वो साइंटिस्ट थे एरिस्टोटल, थियोप्रास्टस, प्लिनी द एल्डर और कार्लस लिनेस. नेचुरल सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन ए एल डी जुसाव, ए पी डी कैंडोल, बेंथम एंड हुकर. ओके फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन के लिए वर्क करने वाले अडोल्फ एंगलर, कार्ल प्रांटल, जॉन हचिंगसन एंड टक्ताजन. ओके सो दिस आर द साइंटिस्ट हु हैज वर्क्ड फॉर द क्लासिफिकेशन ऑफ ईच एंड एवरी सेक्शन. ओके क्लासिफिकेशन इज गोइंग टू रिलेट यू विद द डेवलपमेंटल प्रोस्पेक्ट. ओके फाइन विद टाइम समय के अनुसार क्लासिफिकेशन चेंज होता गया और प्रोग्रेसिव डेवलपमेंट होते गए. Hope you understand today's topic. Thank you for watching. Have a nice day.